ट्रक लोड खाली करने के कई तरीके, कहीं लेवर से करते हैं, कहीं जैक उठा देते हैं टिप्पर वगैरह का। इसमें देखिए इसकी बॉडी में जैक नहीं लगा, इसमें 2 डंडे उसी में जैक लगा, उसी से काम चल रहा है। और कहीं जिसमें हाइड्रोलिक जैक नहीं है उसमें देखिए पूरी की पूरी गाड़ी उठा के माल हॉपर में गिरा देते हैं। और इसको देखिए ये कोई नहीं बता पाएगा कि ये कैसे खाली हो रहा, ना लेवर है, ना मशीन है, ना हाइड्रोलिक जैक है। तो बताइए दोस्तों, नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। इसमें क्या है, इसमें कन्वेयर बेल्ट लगा हुआ है, नीचे डाले में फिटेड है, जैसा ये कन्वेयर आप देख रहे हैं, उसी से जो सारा मटेरियल है वो बाहर आ रहा है धीरे धीरे।